به قال الشيخ المكرم المفخم المشتهر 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 بين الآفاق المرحوم المغفور مولانا محمد إسحاق حصل لي الإجازة والقراءة والسماعة من الشيخ الأجل والهبر الأبجل الذي فاق بين الأقران بالتمجيز عن الشيخ عبد العزيز بخاري میں میں اپنی اسانید آپ حضرات کو بتا چکا ہوں اور باقی مسئلہ سارے اصطلاحات بخاری کی اور ترمذی کے آپ کے سامنے گزر چکے ہیں. آج امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کا ترجمہ ہے, ترجمہ نہیں کہنا ترجمہ, ترجمۃ المصنف, مصنف کا ترجمہ کہ مصنف رحمۃ اللہ علیہ امام ترمذی کون ہے. یہ جہاں یہ سند میں نے شروع کی ہے اس کی آخر میں ہے, قال اخبرنا ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ ابن سورۃ ابن موسیٰ الترمذی الحافظ. مل گیا, یعنی یہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے اس کے بعد قال ابواب الطہارت, ابواب الطہارت الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے پہلے ابواب الطہارت الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ایک دو سطر میں دیکھو, فاقر بھی شیخ الثقۃ الامین قال اخبرنا ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ ابن سورۃ ابن موسیٰ الترمذی الحافظ. مل گیا. یہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کی کنیت ہے ابو عیسیٰ. ابو عیسیٰ کنیت کیا اس کی اجازت ہے یا نہیں ہے؟ ظاہر ہے کہ ابو عیسیٰ کا معنی عیسیٰ کا باپ, اور عیسیٰ کے باپ کا تو دنیا میں کوئی بھی قائل نہیں. عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے, اگرچہ عیسیٰ ان کا اپنا بیٹا ہی ہوگا, لیکن یہ کنیت ٹھیک نہیں ہے. ابو عیسیٰ سے ایک شبہ ہوتا ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی توہین ہوتی ہے. اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اس کا کوئی ابا نہیں ہے, بس اس کی ماں ہے عیسیٰ ابن مریم, اس لیے اس کو کہا جاتا ہے. قادیانی کے مسلک کے مطابق یہ ہے کہ عیسیٰ کے والد کا نام ہے یوسف, اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام 88 سال کی عمر میں کشمیر میں دفن ہو چکا ہے, اور یوسف اس کے باپ کا نام ہے. مریم کا شوہر یوسف تھا. یہ خنزیر نے سب سے پہلے یہ بات اس نے قادیانی نے کی. بہرحال ابو عیسیٰ کنیت رکھنے سے ممانعت ہے, تو پھر یہ ہے کہ یہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کنیت ابو عیسیٰ کیسے مقرر کی؟ جواب یہ کہ ممانعت اور نہیں جو ہے نا, وہ نہیں تحریم کے لیے نہیں بلکہ تنزیہ کے لیے, نہیں تحریم کے لیے نہیں بلکہ کس کے لیے؟ تنزیہ کے لیے. اور آپ حضرات کو معلوم ہونا چاہیے کہ الکراہیت التنزیہیت لا تنافی الجوازہ, کراہیت تنزیہی وہ جواز کے منافی نہیں ہے. جیسے کھڑے ہو کر کے پیشاب کرنا یہ مکروہ تنزیہی ہے, لیکن بیان جواز کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر کے پیشاب کیا ہے. یہ ایک بات میں آپ سے عرض کرنا, ورنہ یہ بس آئے گی کہ آپ مجبور تھے, بیٹھ نہ سکے, یا وہ جگہ گندی تھی, یا آپ کے گھٹنے میں تکلیف تھی, یا آپ کی کمر میں تکلیف تھی, یا یہ ہے کہ خروج الریح کا یہ تھا, وہ الگ توجیہات ہیں. لیکن جس توجیہ سے اس وقت ہمارا تعلق ہے ہم اسی کو بیان کر رہا ہوں. الکراہیت التنزیہیت لا تنافی الجوازہ, ہو سکتا ہے کہ ایک چیز مکروہ تنزیہی ہو اور جائز بھی ہو, اس لیے کھڑے ہو کر کے آپ نے پیشاب کیے. تو ابو عیسیٰ مکروہ تنزیہی ہو کنیت رکھنا, لیکن جائز پھر بھی حضرت نے رکھا ہے. دوسرا مسئلہ یہ کہ یہ خلاف اولا ہے, اور خلاف اولا وہ بھی جائز ہوتا ہے. خلاف اولا اور مکروہ تنزیہی دونوں میں فرق یہ ہے, خلاف اولا ذوق مجتہد ہوتا ہے, اور مکروہ تنزیہی مصداق حدیث ہوتا ہے. آپ کو بات سمجھ میں آ گئی؟ بعض چیزیں ہمارے فقہا کہتے کہ خلاف اولا ہے, یہ ذوق مجتہد ہوتا ہے, اور بعض کے بارے میں کہتے کہ یہ کراہیت تنزیہی ہے. تو کراہیت تنزیہی تحریمی یہ مدلول نص ہوتے, ان پر کوئی نص موجود ہوتا ہے, اور خلاف اولا پر وہ نہیں ہوتا. خلاصہ یہ نکلا کہ یہ خلاف اولا ہے. تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ ابو عیسیٰ کنیت قد کانت مکروہتن یا قد کانت ممنوعتن, یہ ممنوع تو تھا لیکن ثم اجیز یا ثم اذن پھر اس کی اجازت مل گئی. جیسے کہ ابو داؤد شریف میں جلد ثانی میں آپ پڑھیں گے, حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی, لہذا ابو عیسیٰ کنیت آپ رکھ سکتے ہیں. آپ کو بات سمجھ میں آ گئی؟ چوتھا مسئلہ یہ کہ حضرت نے اپنی کنیت خود مقرر نہیں کی ابو عیسیٰ, دوسرے لوگ کہتے ہیں. تو اعلیٰ بلا برگردن ملا کسی کہنے والوں کی ہے کہ وہ ابو عیسیٰ کہتے ہیں, حضرت نے خود یہ ہے کہ
ये अबू ईसा अपनी कुनियत मुकर्रर नहीं की थी। आपको बात समझ आ गई? ये चार बातें होगी। यहाँ इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कहते हैं कि अबू ईसा कुनियत है और मोहम्मद इनका नाम है और वालिद का नाम भी ईसा है, वालिद का नाम भी ईसा है, सुभान अल्लाह। और आपका बेटा भी ईसा है, आप अबू ईसा भी है और इब्न ईसा भी है, समझे? मोहम्मद तो आपका अपना नाम है, तो आप अबू ईसा भी है और इब्न ईसा भी है। आप हजरात के समझने के लिए मैंने भी यही किया है, मेरा एक बेटा नेक मोहम्मद है, मेरे बाप का नाम भी नेक मोहम्मद है, मैं अबू नेक मोहम्मद भी हूँ और इब्ने नेक मोहम्मद भी हूँ, ताकि आप लोगों को सबक समझ में आ जाए। मुझे पता था कि आप लोग सबक नहीं समझेंगे, तो इसलिए हमने आपकी आसानी के लिए क्या कर दिया, अपने बेटे का नाम क्या रखा है, नेक मोहम्मद रखा, समझे? अल्लाह के फजल से हर हर गली में, हर हर क्लास में मेरा कोई बेटा भी मिलेगा और हर जगह मेरे साले भी आपको मिलेंगे, हर जगह मेरे दामाद भी आपको मिलेंगे, समझे? तो ये जामियतुस्सालाइन और जामियतुद्दामादीन है, समझ नहीं? ये जामियतुस्सालाइन और जामियतु क्या है, जामियतुद्दामादीन है, दामाद और साला हमारे बहुत है। तो अबू ईसा मोहम्मद इब्ने ईसा, वालिद का नाम भी ईसा और इब्ने सौरा, सौरा इनका दादा है और मूसा परदादा है। और तिर्मिज़ी कहते तिर्मिज़ी तुर्मुज़ी, ये तिर्मिज़ जो है ना, ये दरिया जेहून के किनारे पर एक बस्ती है और इससे छः फरासख के मंजिल पर और छः फरसख के मसाफत पर एक करिया है, बोग कहते हैं। तो इस वजह से इमाम तिर्मिज़ी को बोगी भी कहते हैं, तिर्मिज़ी भी कहते, बोगी भी कहते। बोग एक बस्ती है, तिर्मिज़ी भी है और अल्लाह आपका भला करे बोगी भी है। तो अब होगा अबू ईसा मोहम्मद इबन ईसा इबन सौरा इबन मूसा इबन ज़हाक अस्सुलमी अत्तिर्मिज़ी अलबूगी। आए मसला समझ? बस यहाँ तक जो मौजूद है आपकी किताब में, आप इसी को ले लें, अबू ईसा मोहम्मद इबन ईसा इबन सौरा इबन मूसा अत्तिर्मिज़ी, बूगी भी इसको कहते हैं। इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश वो 205 में, 205 हिजरी में आपकी पैदाइश है और 279 में, 279 में आपकी वफ़ात है। खुलासा ये निकला कि आप मुतकद्दमीन में है। इमाम बुखारी ये आपके सियासत्ता वाले के मुसन्निफीन, ये हज़रात अल्लाह का भला करे, ज़्यादातर क्या है, मुतकद्दमीन है। मुतकद्दमीन का ज़माना ये तकरीबन 300 तक है और उसके बाद फिर मुताखिरीन शुमार होते हैं। मुतकद्दमीन का अल्लाह का भला करे ज़माना 300 का, ये जो आप कहते हैं मुतकद्दमीन मुताखिरीन मुतकद्दमीन मुतकद्दमीन, वो यही है, समझे? इस वजह से साथियों को अल्लाह अगर मौका दे दे तो आप ये कर दें कि मुतकद्दमीन की किताबें ज़्यादा पढ़ें और 300 हिजरी तक उनकी किताबों में इल्म भी है और इनकी किताबों के अंदर नूर भी है। मुताखिरीन की अल्लाह आपको भला करिए कि मुताखिरीन की किताबों में तशवीश है, इश्कालात है और उसमें वो नूर नहीं है। ये बात मैं आपसे हजरत अकदस के हवाले से कर रहा, मुफ्ती निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाया कि मुताखिरीन की किताबें मैंने बहुत मुताला की, लेकिन जब मुतकद्दमीन की किताबें मैंने मुकम्मल शुरू किया तो मुझे अपनी जहालत नज़र आ गई। ये बड़े लोग इस तरह बात कर सकते हैं। फरमाया कि मुस्तकिल फिर मुझे पता चलता गया कि मैं कितना जाहिल था, इल्म कितना है। इन हजरात के यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह सहाबा है, ताबीन तब ताबीन है और मुतकद्दमीन हजरात, इनके यहाँ इल्म ही है, इल्म है, नूर और मारिफत है। इश्कालात का ज़माना वो बाद में शुरू हो गया है और वो इश्कालात कर कर के आदमी का दिमाग ख़राब कर लेते, बाकी कुछ होता नहीं। ये इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह 205 में पैदाइश है और 279 के अंदर यह है कि आपकी वफ़ात है। इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह के असातिज़ा इमाम बुखारी भी आपके उस्ताद है, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह भी आपके उस्ताद है और अल्लाह आपको भला करिए कि हन्नाद इब्न सरीबी, अली इब्न हुजर, इसहाक इब्न मूसा अल अंसारी, ये सब इनके असातिज़ा है। कुतैबत इब्न सईद, देखो आपके लिए आसान तरीका है, अबवाबुत तहारत अर रसूलिल्लाह मिल गया आपको, तो इसके बाद जो हदसना आएगा, जैसे
इस बाब के अंदर हदसा कुतेबतुन सईद, हदसा का जो फाइन हदसना नहीं पढ़ना, आप बड़े लोग हैं समझे, हदसना नहीं पढ़ना अल्लाह के लिए। हदसना कुतेबतुन सईद ना मफूल भी हद सवायद मुजक्कर गायब है, कुतेबतुन सईद उसका फ़ाइल है। तो ये हदसा का फ़ाइल और अखबरा का फ़ाइल और अम्बा का फ़ाइल जहाँ पर आएगा वो इमाम तिरमिज़ी के उस्ताद है, यहाँ कुतेबतुन सईद है। अगले वाले बाब के अंदर इसहाक मूसा अल अंसारी है, उससे अल्लाह आपका भला करिए कि अगले वाले बाब के अंदर हन्नाद है और कुतेबत बिन सईद भी है, महमूद बिन गैलान भी है, समझ रही मियाँ कि नहीं। और उससे आगे जाओ इसी तरीक़े पर यह है कि वहाँ पर कुतेबा और हन्नाद भी है, उससे आगे जाओ अल्लाह आपका भला कर मोहम्मद बिन इस्माइल है, खाल हदसा मालिक बिन इस्माइल, आपको मिल गया नहीं मिल गया। तो हदसा का जो फ़ाइल आएगा इसमें ये सैकड़ों आएँगे हज़ारों आएँगे, ये इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह के असातिज़ा है। कुछ वाला पढ़ गया, ये इनके असातिज़े, लेकिन मशहूर असातिज़े इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, अली इब्न हुजैर, अली इब्न हुजर और कुतेबत बिन सईद, हन्नाद बिन सरी, इसहाक बिन मूसा अल अंसारी, ये इनके असातिज़े हैं। हज़रत अक़दस इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह आपका हाफिज़ा और याददाश्त आपकी नहायत ही मशहूर है, फरमाते कि आपने किसी शेख की रिवायतें आपको पहुंची थी और असबात थे आपके पास, असबात ही होता था उनकी कापी वहाँ होती थी, कापी के अंदर 40 हदीसें लिखी हुई है, 50 हदीसें लिखी हुई है, ये एक सबत है, और दूसरी कापी है उसमें 50 हदीसें हैं, तीसरी में 30 हदीसें हैं। चुनांचे आप बुखारी में पढ़ेंगे 5-10 बाबों को, 20 बाबों को नमटाने के बाद बुखारी फिर लिखता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर उसके बाद 15-20 100-200 बाबों को नमटाने के बाद फिर लिखता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर लिखता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये जो बिस्मिल्लाह ये इसलिए होता है इन हजरात के यहाँ कि ये जो इनके असबात होते थे, कापियाँ होती थी, हर कापी के इब्तिदा में बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जैसे लिखा, अब उनको जमा किया गया तो बिस्मिल्लाह इस वजह से कई जगहों पर आया, यानी कुतुब को किताब वाहिद बनाया गया, क्या है करारीस कुर्रास कापी को कहते हैं, कई करारीस को और कई अल्लाह को भला करिए कि कापियों को मिला करके जब पूरी किताब बना दी गई तो इस वजह से तकरार वगैरह आ गया। तो इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह को किसी मुहद्दिस के कुछ कापियां पहुंची थी और कुछ ये है कि हदीसें पहुंची थी, लेकिन ज़ाहिर है कि अल्लाह को भला करे वो बिलवास्ता था किसी के वास्ते से। सफ़र के दौरान और हज के दौरान आपको वो शेख बराह रास्त मिल गए, वो शेख आपको बराह रास्त मिल, अब ज़ाहिर है कि एक तो आप इल्म मुझसे हासिल करते हैं और नाज़िमी तालीमात मौलाना अब्दुल बासित से हासिल करते हैं, और फिर हमारे वास्ते से आप शेखुल हदीस मौलाना सलीमुल्लाह से, लेकिन अगर आप मुझसे और नाज़िम से हासिल की, ये आपकी सनद साफिल है, निचले वाली सनद है, आपको अल्लाह पाक बराह रास्त अगर शेख सलीमुल्लाह से मिला लेता और आप सलीमुल्लाह से पढ़ते तो फिर ये आपकी सनद आली होती, चुनाचे ये आपके असातिज़े, ये सब मेरे शागिर्द हैं, ये सब शागिर्द हैं, लेकिन मज़े की बात मेरे शागिर्द भी है और मेरे क्लास फेलो भी है, हम उस्ताद भी हैं, यानी मैंने इन सबको पढ़ाया भी, लेकिन ये सारे हजरात अल्लाह का भला करें फिर ये उस्ताद शरीक भी है, इन्होंने शेख सलीमुल्लाह से पढ़ा भी, मुफ्ती मज़ार है मौली अब्दुल बासित साहब है और ये हजरात है सब ने शेख साहब से पढ़ा। अब जाहिर है कि मेरी सनद मेरे तवस्सुत से मौलाना सलीमुल्लाह से जो रिवायत नकल करेंगे वो सनद साफिल होगी, और बराह रास्त शेख साहब से जो नकल कर रहे हैं वो सनद आली होगी, आपको मैं समझ आया नहीं ये, और उसमें उनके वास्ते कम होंगे, सनद के वास्ते जितने कम होते हैं इतनी आली होती है, सनद के वास्ते जितने ज़्यादा होते हैं इतने साफिल होती है। आपने देखा कि 29-30 सनदों में मैं ले जा करके आपको ये कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाया, आपको याद है कि नहीं। तो जिनके अल्लाह को भला करे वसायत जितने कम होंगे इतनी उसकी सनद आली होगी। अब मसलन एक 30 वाली सनद आपको मैंने बताया और एक सनद मेरे ये है कि अल्लाह का भला करें अन मंजूर अहमद अल बलूशी अन शेख मोहम्मद अनवर अन शेख शेर मोहम्मद समझे अन शेख अन अमर इब्न मेमून अल जिन्नी अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको मसला समझ आ गया, मंजूर अहमद अल बलूशी है और अर्ज़ कर रहा हूँ अन शेख मोहम्मद अनवर और अन शेख शेर मोहम्मद समझी और अन अमर इब्न मेमून अल जिन्नी अमर इब्न मेमून अल जिन्नी जिन्न और अनिल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहाँ 30 और कहाँ 5, 4 सनदें, पाँचवें भी तो हम नबी पे पहुँचते, लेकिन मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इस सनद की इजाज़त मुझे नहीं है,
सिर्फ मेरी ज़ात तक मुझे इजाज़त है, इसकी इजाज़त आगे नहीं है कि मैं आपको इजाज़त दे दूँ। जिन्होंने मुझे इजाज़त दी उन्होंने कहा कि बखुदा आपको इजाज़त दी और मौलाना नबी नूरी को इजाज़त दी, बाकी किसी को इजाज़त नहीं दी। मैं कहीं या ख़त्म बुखारी या ख़त्म मिश्कात मुझे सही याद नहीं पड़ रहा, तो मैं इस बुज़ुर्ग के यहाँ मेहमान हो गया। सर्दी की रातें थी या इस तरह लंबी रातें थी, तो मुझे नींद नहीं आ रही थी। आधी रात को उठ करके 8-10 रकातें मैंने पढ़ी अपने कमरे में, वो कमरा एक कमरे में उन्होंने मुझे सुलाया, तो अचानक ये बुज़ुर्ग भी उठ गया। और मशहूर ये है कि ये जिन्नात को पढ़ाता है, जिन्नात इनके शागिर्द हैं। तो ये भी रात को उसी टाइम पे उठे हैं और इसने कोई तफ्तीश की होगी, तफ्तीश करके देखा कि मैं भी अपने कमरे में पढ़ रहा था, कपड़े मेरे आसमानी रंग के कपड़े थे, तो ये आ गया और दरवाज़ा मैंने बंद किया हुआ था लेकिन अंदर से कुंडा नहीं लगाया था, दरवाज़े को धक्का दिया अंदर दाखिल हो गया। मैं नमाज में खड़ा था, जैसे मैं नमाज ने पूरी कर दी तो फरमाने लगे कि बेटा इस वक्त आप हैं और मैं हूँ, पूरी दुनिया सो रही है, मदरसे वाले सो रहे हैं, सब सो रहे हैं, एक अल्लाह की ज़ात जाग रही है। मैंने कहा जी आप मेरे बाप हैं बड़े। तो फरमाने लगे कि एक तो आप मेरे साथ कुछ वायदा करें कि आप सफ़ेद कपड़े पहनेंगे, ये आसमानी कपड़े फ़ौरन निकालेंगे, मेरे लिए सफ़ेद जोड़ा उसने लाया। दूसरा मेरे गोल्डन रंग की घड़ी थी, राडो घड़ी थी, ईरानी ने मुझे दिया था, कहा ये घड़ी बेचो, घड़ी मुझे सादी सी दी। तीसरा आप पगड़ी बांधेंगे, पगड़ी मैं बांधता हूँ, अभी जलसों में जाता हूँ इधर उधर ख़त्म, अभी बरतानिया भी गया तब भी मैंने पगड़ी बांधी, आप पगड़ी का अहतमाम करेंगे। तो ये चीज़ें सफ़ेद कपड़े पहनेंगे, पगड़ी का अहतमाम करेंगे और ये घड़ी भी ख़त्म करेंगे और मैं आपको फिर इस सनद की इजाज़त दे रहा हूँ। उसने मुझे इजाज़त दे दी। जैसे अल्लाह ने वर्षा कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह, वो शाह वलीउल्लाह के कोई भाई थे शाह अहलुल्लाह, उन्होंने शाह होरश रज़ी अल्लाह तआला को देखा। शाह होरश एक सहाबी है जो कि जिन है, उनको उन्होंने देखा। अब 11वीं सदी के अंदर उसने सहाबी रसूल को देखा तो क्या हुआ, ताबी हो गया। और उसी की सनद शाह साहब छुपाते थे लेकिन शाह साहब वालों तक ये सनद थी। तो अब वो देवबंद वाली सनद तो नहीं, वो तो बहुत ऊंची सनद हो गई। अब अल्लाह आलम आजकल शाह साहब शाह होरश रज़ी अल्लाह तआला ने जिंदा है या क्या है उसका मुझे इल्म नहीं है, समझ रही है कि नहीं। वैसे आप हजरात मालूम करें, वैसे आप लोग कसम उठाओ कि मैं जिन हूँ या इंसान हूँ, इस पर कोई कसम उठा सकता है? खैर आपकी मर्जी, लेकिन जो लोग जिन्नात के माहिर हैं उनसे पता करो, उनसे पता कर देना कि हमारा उस्ताद क्या है और इसके पास कौन कौन लोग हैं, इसका ज़रा ख्याल करना। और चौकीदारों से भी कभी, अभी मुझे इन चौकीदारों का मालूम नहीं है, इनसे चौकीदारों से भी पता कर लेना। बादशाह ये रात को सोते हैं, बाद चौकीदारों को घसीट घसीट करके कस कस करके इनको पिटाई करते हैं कि बेगैरत तुम सोते हो, तुम चौकीदारी किस चीज़ के करते, समझे, आपको किस लिए मुकर्रर किया गया। तो बाज़ को ऐसा जलील करके इन्होंने मारा, इस घर पे भी मारा, मस्जिद के ऊपर घसीट घसीट करके मारा, समझ। अल्लाह करे आपको भी 2-3 थप्पड़ पड़ जाए, समझे। बहरहाल है ये हजरात, आपको बात समझ में आ गई। तो इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह सनद आली हासिल करना चाह रहे थे, शेख से कहा कि जी आपके असबात, तो शेख साहब ने कहा कि आप अपने वो सबत है आपके पास, वो कापियाँ, कहा जी है, जबकि इमाम तिर्मिज़ी घर से वो गलत फहमी में उनकी बजाय कुछ दूसरी कापियाँ उठाई थी। ये होता है, अल किताब युशाबिहुल किताब, अल कुर्रासा तो तुशाबिहुल कुर्रासा, ये कापी दूसरे के मुशाबे, इस तरीके पर हुआ। अब उस्ताद हदीसे बयान कर रहा, उसने कापी वहाँ खोली है, बल्कि कहते कि वो कापियाँ बस अवकत खाली थी। अब वो दिखा रहा है कि इस तरह दे, अचानक शेख की निगाह पड़ गई, कहा ये तो खाली है, तू मुझे धोखा दे रहा। अब उस गरीब ने शर्म के मारे बता भी नहीं सके कि भाई मैं कोई और कापी, फरमाने लगे कि हजरत मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन आपने जितने हदीसें बयान किए या करेंगे
वो लिखी हुई नहीं है लेकिन मैं मेरे जहन में लिखी हुई मैं आपको सुना सकता हूँ। बिल असानी दिल मुत्तसिल है, बिल असानी दिल मुत्तसिला, सनद मुत्तसिल के साथ आपसे लेकर इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हज़रत तक आपको सुना सकता हूँ। उसने कहा यह कैसे हो सकता है, सुनाएं। तो चंद हदीसें जो उसने बयान की थी वो सुनाया, चंद और बयान किया कहा कि यह सुना वो भी सुनाया, चंद और गरीबुल हदीस बयान की ये सुना वो भी सुनाया। तो फरमाया सुभान अल्लाह अल अमान वल हफीज, समझ रही है कि नहीं, आपको मसला समझ आएगी। एक इसकी याददाश्त को देखो कि कितने याददाश्त है। दूसरा वाक्य जैसे कि बताते कि हज़रत अकदस आखिर में नाबीना हो गए थे, नाबीना हो गए तो आप जा रहे थे सफ़र में, ऊँट पर सवार थे तो एक जगह से आपने सर ऐसे नीचे किया तो किसी ने अचानक देखा कि सर क्यों नीचे किया। फरमाया यहाँ कांटेदार किस्म का दरख्त है। उन्होंने कहा इधर तो कोई दरख्त ही मरख्त ही नहीं है। कहा कि आज से कई साल पहले हम यहाँ से गुजरे थे, इधर कोई दरख्त था तो अब तो मैं नबीना हो गया। मैंने कहा कि ये दरख्त होगा और मुझे कांटे लगेंगे इसलिए मैंने सर नीचे किया। अब पता करो अगर इधर कांटेदार किस्म का दरख्त ऊंचा था काफ़िले वाले गुजरते सर नीचे करते, अगर दरख्त था तो मेरा हाफिज़ा ठीक है, और अगर इधर दरख्त नहीं था, इलाके वाले लोगों को पता होता है अगर कोई दरख्त नहीं था तो फिर मेरा हाफिज़ा कमज़ोर हो चुका है तो फिर मैं हदीस बयान नहीं करूँगा। चुनांचे कुर्ब जवार के लोगों से मालूम किया, बूढ़े बूढ़े लोगों को पता होता है, तो उन्होंने कहा कि जी हाँ वाकईतन यहाँ कोई दरख्त था। मेरे चचा है अब वो भी नाबीना हो गए, बिरोही बलोची उर्दू अरबी फारसी इंग्लिश सिंधी फर फर ये ज़बानें बोलता है यूनिवर्सिटी में, और यूनिवर्सिटी का कुतुबखाना उसके पास रहा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बखुदा कभी मैं इनको देखता हूँ ना मैं कहता हूँ कि जी वो हमारे इलाके से निकल चुका है कई ज़माने से, शादी भी उसने सिंधियों से की है, उनके अब बच्चे हैं और उनके अल्लाह को नवासे बड़े हैं, पोते नहीं हैं नवासे, बेटा नहीं उसकी बेटियाँ हैं। लेकिन अब तक भी वो बताता है, अब भी बताता है अल्लाह आपका भला करे कि फ़लाँ जगह दरख्त था फ़लाँ ये था, और 30-40 साल के बाद जैसे पहली मरतबा वो गया यहाँ से हैदराबाद से इलाका गया तो पोतों को पड़ पोतों को देख करके कहते हैं कि तू फलां का बेटा फलां का बेटा फलां का बेटा, बखुदा लोग कहते हैं अल अमान अल हफीज। ये इसकी पहचान और इसकी याददाश्त को देखें, और अब भी वो नाबीना हो चुका है। उनसे कहें कि बाबा जी ये किताब है नहीं, ये किताब, हाँ जी बेटा ये किताब मखतूत शक्ल में हमारे फ़िलानी मंजिल में, कई मंजिलें कुतुबखाना फ़िलान मंजिल में फ़िलान लाइब्रेरी 203 लाइब्रेरी में, और किताब नंबर है 405 या 406 नंबर आपको बताएगा जा कर के देख ले। जी बेटा ये किताब हमारे पास नहीं है, ये किताब इस्तांबुल के अंदर मखतूता है। जी बेटा ये किताब छप गई है, इसको फ़िलान कुतुबखाने ने छापा है। मैंने कहा कि मौलाना अब्दुल शकूर साहब आपको सलाम कह रहे थे, कहा बेटा क्या, मैंने कहा अब्दुल शकूर साहब, अब्दुल शकूर साहब आपको, कहा बेटा क्या, मैंने कहा अब्दुल शकूर साहब, कहा तुझे शर्म नहीं आती, बेगैरत कहीं का। अब्दुल शकूर कहाँ से आ गए, अब्दुल शकूर है। कहा कि ये बताओ कि ये शीन हरूफ शमसिया में से या कमरिया में से है। मैंने कहा ये हरूफ शमसिया में से। कहा कि जब शम्स आता है तो तारे छुप जाते हैं, ये लाम को शीन करेंगे शीन को शीन में इदगाम करेंगे, अब्दुल शकूर होगा। अब्दुल शकूर कहाँ से आ गए समझे। फिर कहा हिम्मत करो, कोई सीगा मुझसे पूछो, कोई तरकीब पूछो। मैंने कहा चचा जान ये क्या है। उसने कहा हमारे असातिज़ा फ़न को समझने वाले होते थे, हमारे असातिज़ा हमें इजरा कराते थे, मैंने दर्स तदरीस नहीं किए लेकिन तेरे जैसे बदबख्तों से मैं हज़ार मरतबा अच्छा हूँ। हमने दर्स तदरीस नहीं किए, तुम्हारे जैसे फजला को मेरा भतीजा क्या कर रहे हो, अपने आप को ज़ाय क्यों कर रहे हो, सोच सोच करके बोला करो। सुभान अल्लाह, ये होता बादलों के हाफिज़ होते। ये कापी वाले वाक़े को लोग मुख्तलिफ़ तरीके से लिखते हैं, एक तो मैंने आपको बताया सब्त का, दूसरा कहते कि जब उस शेख से मिला तो शेख साहब ने कहा कि जी आप लिखें, मैं हदीसें आपको सुना रहा हूँ। शेख ने सुनाना शुरू किया, वो कापी पे लिखना शुरू किया लेकिन कलम का कलम की स्याही ख़त्म हो गई, बता न सके कि कलम की स्याही, फिर भी कलम को घुमा रहा था।
आखिर शेख ने देखा कि तो लिख भी नहीं रहा, कलम की स्याही ख़त्म हो गई। तो कहने लगे ये क्या है? कहने लगे सरकार स्याही नहीं है, शर्म के मारे कह न सका, लेकिन ये कि तू बता कि जितने हदीसें आपने बयां की मैं आपको सुना दूँ। आए मैं सुनिए, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से ये मसला फिकिया नहीं लेगा कहीं भी नहीं, अलबत्त तआरुफ़ रुवात रावियों के तआरुफ़ से। बाकी तिर्मिज़ी शरीफ हिंदुस्तान वगैरह की इस्तिलाह ये थी कि जो तिर्मिज़ी पढ़ाते थे शेखुल हदीस वही होता था, बुखारी वाला नहीं होता था। अब हमारे पाकिस्तान में नहीं उधर मशहूर कर दिया, हिंदुस्तान में भी अभी मशहूर हो गया कि जो बुखारी पढ़ाता तो शेखुल हदीस वही है, जबकि असल शेखुल हदीस तिर्मिज़ी वाला है। आपकी सियासत में जो इसका अंदाज़ है तिर्मिज़ी का किसी किताब का भी नहीं, इसलिए इसकी खसूसियात अब लिख लो। तिर्मिज़ी शरीफ खसूसियात या खसाइस समझे, और खवास अल्लति यमताज़ु बिहा अम्मा अदाहु मिन अल-कुतुब अल-उख्रा, बाकी किताबों से जो मुमताज़ है इनमें। एक ये कि ये जामे है किताब, जैसे कि बुखारी में अल-जामिउल मुस्नदुस सहीह अल-मुख्तसर मिन उमूर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननही व अय्यामही में पूरा घंटा डेढ़ घंटा मैंने लगा करके आपको बता दिया कि ये किताब जामे है, जिसके अंदर उमूर समानिया है, सीर व आदाब व तफसीर व अकायद फितन व अशरात व अहकाम व मनाक़िब, याद है कि नहीं? एक ही है कि जामे है। दूसरी खसूसियत इसकी ये है कि हुस्न व तरतीब है, इसकी तरतीब बहुत अहसन और हसीन तरतीब है। ये तरतीब इसकी बाकी किताबों के अंदर ये तरतीब नहीं है, हुस्न तरतीब इसका। तीसरा यह कि फुकहा के मज़ाहिब को बयान करता है, फुकहा के मज़ाहिब और मुस्तदलात को बयान करता है, बयान मज़ाहिब फुकहा मा मुस्तदलात हिम उनके मुस्तदलात। चौथी खसूसियत यह है अनवाए हदीस को बयान करता है कि यह हदीस हसन है या सही है या गरीब है या क्या है। बाकी कोई मुहद्दिस इस चीज़ को हाथ नहीं लगाता आपका सियासी तमीज से, नौ हदीस को अनवाए हदीस को बयान करता है किस नौ की हदीस है, सही है या हसन है या गरीब है, ये मसला आएगा। अलबत्त ये कहीं डंडी मारना होता है हनफिया के यहाँ तो हदीस इसके लिए दलील बनती है, तो हदीस होती तो कमज़ोर है, उसकी पोजीशन को बयान नहीं करता कि यह सही है या हसन है क्या है, ये चालाकी करता है थोड़ा सा, समझ रही है कि नहीं? ये थोड़ा सा जैसे कि मोहम्मद बिन इसहाक, मैंने आपसे अर्ज़ कर दिया मोहम्मद बिन इसहाक की रिवायत इनके यहाँ अल्लाह आपका भला करी है कि वो सही भी है, मिसवाक वगैरह के बास में आएगा, और मोहम्मद बिन इसहाक की रिवायत गरीब भी है, और मोहम्मद बिन इसहाक जब हनफिया के ख़िलाफ़ आ जाए तो हाथ भी नहीं लगाता, इनकी तायद में आ जाता है तो वहाँ हाथ भी नहीं लगाता, समझे? ये सिलसिले इनका चलता रहता है, चूँकि बाप आपस की लड़ाइयाँ, ये शाफियत और हनफियत के ऐसे सख्त लड़ाइयाँ हुई कि खुदा की पनाह। हालांकि ये फ़र्ई मसाइल है, फ़र्ई मसाइल है, ये सिलसिला चलता रहा है, समझे? इसमें होता है तो इस तरह चश्मपोशी में नहीं अर्ज़ किया कि बहरहाल ये नौ हदीस को बयान करता है। चौथी बात आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि नौ हदीस हनफिया ने, शाफिया ने एक इजलास किया, बहुत बड़ा जलसा किया, बोलो बोलो, बहुत बड़ा जलसा किया, और जलसे में उन्होंने कहा, एक आदमी को उठाया कि भाई इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ने की इजाज़त है या नहीं है, बोलो। ख़तीब ने कहा कि बिल्कुल वाजिब है, इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना वाजिब है, शाफिया ने कहा। ख़तीब ने कहा बिल्कुल वाजिब है, नबी से साबित है, लेकिन इमाम अबू हनीफा नबी को नहीं मानता। अबू हनीफा का इसमें इख्तलाफ है, अबू हनीफा नबी को नहीं मानता। तो सब ने कहा शेम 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 शेम, अबू हनीफा कौन होता कि नबी को नहीं मानता। अबू हनीफा की बदनामी हनफिया की बदनामी कर दी। हनफिया ने अगले हफ्ते को एक बहुत उससे बड़ा जलसा किया,
उन्होंने अपने हनफी खतीब को खड़ा कर दिया। खतीब ने तकरीर की कि आखिर में सवालात शुरू हो गए कि भाई जानबूझ करके अगर कोई बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता फिर भी जानवर को ज़बह करता है, जानबूझ करके मुसलमान है बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता, तो कुरान कहते कि ला ताकुलू मिम्मा लम युज़कर इस्मुल्लाह अलैह, जिस पर बिस्मिल्लाह ना पढ़ा जाए उसका गोश्त ना खाओ, हराम है। तो हनफी ने पूछा खतीब साहब से कि भरी मजलिस में ये बताओ कि अगर कोई बिस्मिल्लाह जानबूझ करके छोड़ता है, जानवर को ज़बह करता है, क्या जानवर हलाल है हराम है? तो हनफी खतीब ने कहा कि बिल्कुल हराम है, कुरान ने अल्लाह ने हराम कहा लेकिन इमाम शाफी का अल्लाह से इख्तिलाफ है। बोलो लेकिन इमाम शाफी का क्या है? अल्लाह से शदीद इख्तिलाफ है। तो ये मसाइल इस किस्म के चल पड़े। अल्लामा नवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने भी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में हजरत भी बहुत परेशान हो गए, कहने लगे कि काश हमें पता है कि इमाम शाफी भी ठीक है, अबू हनी मालिक अहमद बिन हम्बल सब ठीक है, काश कि मैं अपनी सलाहियतें इसमें खर्च न करता, मेरी सलाहियतें कादियानियत और यहूदियत और नसरानियत और राफिजियत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती। अब हमारी क्लासों में भी दरसगाहों में इसी का झगड़ा रहता है, इसको ईमान कुफर का और इसको देवबंदियत गैर देवबंदियत का मेयार भी इसको करार दिया जाता है, तो हम मजबूर हैं, ज़ाहिर है कि विफाक वाले इसके बगैर आपको नंबर नहीं देंगे। चौथी बात अर्ज करा था कि अनवाए हदीस को बयान करता है, ये चौथी खसूसियत है। पांचवी खसूसियत मौलान इसकी ये है, इमाम तिर्मिज़ी की कोशिश होती है कि अपने उस तर्जमतुल बाब में ऐसी हदीस नकल करता है कि जो आम किसी ने उसकी तखरीज न की हो, यानी असहाब खमसा, असहाब खमसा ने सियासतम में से पांच वाक़ी रह गए तो उन्होंने तखरीज न, कोशिश रहती है ऐसे हदीस की तखरीज को जो किसी ने न की हो, समझ रही हूँ। छठा मसला ये है कि इमाम तिर्मिज़ी एक हदीस तो तफसीलन नकल करता है, बाकी वफिल बाब अनफुलानिन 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 उस बाब के मुतालिक जो रिवायतें दूसरे सहाबा से मरवी है, कभी 15 कभी 20 कभी 12 कभी 2 कभी 4, वफिल बाब से उनके तरफ इशारा करता है, समझता है। सातवां मसला यह है कि मौलाना कभी हदीस तवील होती है लेकिन आप जिस मसले का इस्तेमाल करना चाहता है फिकही मसला उस बाब में तो उस हदीस को इख्तिसार करता है, यानी हिस्सा तो मिन हदीस तवील है, हदीस तवील का एक हिस्सा नकल करता है और हदीस को टुकड़ा करता है। ये मुहद्दिस को इजाज़त है, ये मुझे भी इजाज़त नहीं है, उस्ताद सलीमुल्लाह को भी इजाज़त नहीं है, आपको भी नहीं है, तकी साहब को भी इजाज़त नहीं, आम आदमी न करे। जब आम हमारे ज़माने के मुहद्दिसीन को जब इसकी इजाज़त नहीं है तो फिर तबलीगी को क्या इजाज़त होगी? आप देखें कि हमारे इंशाल्लाह अल्लाह का भला करे तबलीगी साथी ऐसी ऐसी हदीसें बयान करते हैं कि कभी भी मोहम्मद रसूलल्लाह ने उसका ख्वाब भी नहीं देखा, कभी सहाबा ने उसका ख्वाब भी नहीं देखा। इस किस्म की हदीसें हर जमात वाले के पास अरब अपनी हदीसें होती है, हमारे खतीबों के पास भी होती है, मैं भी नालायक हूँ इस किस्म का और हमसे भी बेएहतियाती होती है, साथ ही इसमें ख्याल कर लें, समझे। सिर्फ गरीब तबलीग वालों को गरीबों को क्यों हम कहें, ये हमारे खतीब इसमें तबाह है मौलाना। तो मैंने अर्ज़ किया कि हिस्सतुन अल इक्तिफा अला हिस्सतिन कलीलतिन मिन अल हदीस तवील, हदीस तवील के एक हिस्से अला हिस्सतिन कलीलतिन मिन अल हदीस तवील, समझते। आठवां मसला है मौलाना, जिस सहाबी से तफसीलन रिवायत नकल करता है तो वफील बाब में उसका नाम दोबारा नहीं लेता, वफील बाब में बाकी सहाबों को गिनवाता है लेकिन उस सहाबी को दोबारा वफील बाब में नहीं लेता, समझ रही हैं? आठवीं सूरत मैंने अर्ज की, दोबारा उसको नहीं लाता वफील बाब में। नवा मसला है मौलाना, कभी किसी हदीस में तवील किस्सा होता है, हजरत उसको नकल नहीं करता, कहते वफी किस्सतुन तवीलतुन, यानी यत्रुकुल किस्सत तवीलत, किस्से तवील को तर्क करता है, आया मसला समझ। दसवां तारुफ रुवात, रावियों का तारुफ करता है,
रावियों का तारुफ़ करता है। इस तारुफ़ में अपने उस्ताद जी का ज़्यादातर तज़किरा करता है, उस्ताद के इफ़ादात इमाम बुखारी के, तारुफ़ रुवात करता है ये कौन है, तारुफ़ रुवात। ग्यारहवा है अत्तमयीज़ बैन रुवात अल मुश्तबहीन अल मुतशाबहीन। वो रावी जैसे कि यजीद नाम के कई लोग आते हैं, तो कहीं आपको बताएंगे यजीद फ़ारसी या यजीद रक्काशी। अत्तमयीज़ बैन रुवात अल मुश्तबहीन, समझे, मुतशाबहीन, मुतशाबे जो रुवात हैं उनमें तमयीज़ कि यहाँ से यजीद फ़ारसी मुराद है, यजीद यजीद रक्काशी मुराद है। बारवा है मौलाना उनवान कायम नहीं करेगा, सिर्फ बाबुन उसके तहत हदीस नकल करता, वरना उनवान कायम करता है जैसे अबवाबुत तहारत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कहीं ऐसे ही बाब बिला तर्जमा यानी बिला उनवान, बाब बिला उनवान। समझ रही है कि नहीं। और तेरहवा है मौलाना, तेरहवा है कि ज़्यादातर दो मसलकों को बयान करता है, अहले हिजाज और अहले इराक। अहले हिजाज से इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह उसके मज़हब को, अहले हिजाज से, और अहले इराक आप हजरात हैं, कूफी हजरात हैं अहले इराक, आप हजरात समझते हैं मौलाना। तेरा हो गए। चौदहवा मसला, इसका कमाल यह है कि अदम उत्तकरार, इसमें तकरार नहीं है मौलाना, अदम उत्तकरार, तकरार इसमें नहीं है। बुखारी में इतना तकरार है, इतना तकरार है, अल अमान अल हफीज। बुखारी को तकरार और मौकूफ़ात और मकतूआत, मैं आपको बता चुका हूँ मौकूफ़ और मकतू, दो तीन साल पुरानी बात है। मौकूफ़ात और मकतूआत और तकरार को साकित करें बुखारी इतनी सी, उससे तिर्मिज़ी ज़्यादा तवील है, मुस्लिम उससे ज़्यादा तवील है, अदम तकरार है, समझता। पंद्रहवा है मौलाना, इसके अबवाब सहल होते हैं, इसके अबवाब जो है ना, इसके अबवाब जो है ना वो सहल होते हैं, समझे। सोलहवा है मौलाना, जो वसफ गालिब होता है, जैसे कि मैंने तेरह बारह तेरह जवाब आपको दिया हसन सही उन, याद है कि दो तीन साल पुरानी बात है। अब हसनियत इसमें गालिब है या सहीहियत इसमें गालिब है, हसनियत गालिब हो उसको मुकदम करता है, अगर किसी रिवायत में सहीहियत गालिब हो तो उसको, कभी कहेंगे हसन सही उन, कभी कहेगा सही उन हसन उन। जो वसफ हजरत अकदस की निगाह में गालिब हो उसको पहले नकल करता है। समझता है। और कभी वफिल बाब के अंदर वफिल बाब दोबारा लाता है, सतारा वफिल बाब के अंदर वफिल बाब अनफलान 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 कह दे, फिर कहता है वफिल बाब, तकरार से भी वफिल बाब को नकल करता है, वो अलग साहबा होते हैं। आप लोग उर्दू समझते हैं। कभी इस तरह होता है कि हदीस बाब वाली कमज़ोर होती है और वफिल बाब से उसकी तायीद नकल करता है, यानी जो हदीस तफसील नकल की वो कमज़ोर है लेकिन आगे वफिल बाब से उसकी तकवीयत होती है, जिसका मैं आपसे अर्ज़ कर चुका हूँ कि अल एतबार इस फ़न को कहते हैं, याद है कि नहीं। अल एतबार तलब मा युअय्यिदुल हदीस अल मुस्तदल भी, अल एतबार एतबार वो फ़न है कि तलब मा युअय्यिदुल हदीस अल मुस्तदल भी, जिस हदीस से आप इस्तदलाल कर रहे हैं उसकी अल्लाह को भला करिए कि मुअय्यिदात को ये वफिल बाब से इस तरह करता है, समझता है। तकरीबन मेरी दानिश के मुताबिक ये अठारहवां ले ले कि ये 26 और 25 मुज्तहिदीन का नाम नकल करता है, कभी किसका कभी किसका कभी किसका, कभी ये किसी का मज़हब कभी किसी का मज़हब, समझ रही हूँ। 19वां आप ले लें,
19वां ले ले, इसमें कोई हदीस मतरूक नहीं है सिवाय दो हदीसों के, और वो भी अल्लाह के फजल से हनफिया क्या मामूल भी है, सुभान अल्लाह। इसके यहाँ कोई हदीस ऐसी नहीं है कि मतरूक इंदल उम्मत हो, बल्कि हर हदीस मामूल भी ही लिल उम्मत है, उम्मत ने हर हदीस पर अमल किया। हजरत फरमाते हैं कि दो हदीसें सिर्फ सही है, दो हदीसें सिर्फ सही है, लेकिन मामूल भी ही नहीं है, लेकिन हनफिया को सलाम है, हनफिया कहते नहीं है मैं मामूल भी है। वो हदीसें आएंगे मैं आपसे अर्ज़ करूँगा। समझ रही मियाँ कि नहीं, कुछ पहले पढ़ गए, ये 18-19 खसूसियत इसके मैंने अर्ज़ कर दिया। इस वजह से ये किताब आपकी मसाइल में इसी को आपको लेना होगा। बुखारी का भी मसला है, कोई तहारत का मसला होगा, कोई हाँ बहुत कम ही मसाइल ऐसे होंगे कि बुखारी में है जो इसमें नहीं है, बहुत कम ही मुस्लिम शरीफ में नहीं होगा कि जो इसमें ना हो, बहुत कम है कि बाकी किसी किताब मसाइल सब इसी के होंगे। हाँ आपकी किताबों के अंदर आएंगे, बुखारी के अंदर कुछ इम्तियाजात तर्जुमतुलबाब का मसला है, वो इंशाल्लाह आएगा मसला। मैं ख़ुद तर्जुमा कह रहा हूँ, तर्जुमा नहीं तर्जुमतुलबाब, समझ रही है कि हमारे इसमें वजारत तालीम में आपकी तरफ से जो मुझे 3 साल भेजा गया, तो एक वहाँ एक मौलवी साहब ने कहा कि कोई ज़रूरत नहीं है कुरान के तर्जुमे की, स्कूलों में कोई ज़रूरत नहीं है, तर्जुमा में, तर्जुमा में हमने ज़िंदगी लगाई है, कवायद नहविया सरफिया उसके बगैर। मैंने कहा बाबा स्कूलों में तर्जुमे कुरान हो, खुलासा कुरान का होगा, वो मुफस्सिर तो कोई नहीं बनेगा, लेकिन मुर्तद तो नहीं होंगे ना, कुरान का मफहूम आ जाए बड़ी बात है। नहीं इस तरह तर्जुमा नहीं होगा कवायद के बगैर। मैंने कहा कवायद आपने कवायद पढ़ा है? कहाँ पढ़ा है, बूढ़ा शेखुल हदीस है। तो मैंने कहा अब तक तू तर्जुमा कह रहा है, लफ्ज़ तर्जुमा तो नहीं है, तर्जमा है, ये तेरा कायदा तेरा सर्फ कहाँ गया, तू तर्जमा? तो ये मुझे बता बिस्मिल्लाह का कर तर्जुमा कवायद के एतबार से। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़े मेहरबान नहायत रहम वाले है। मैंने कहा गलत है, ये है ना कि तू बूढ़ा हो गया अभी 60-70 साल की उम्र में गए, और बिस्मिल्लाह का तर्जुमा जो कर रहा है ना कि शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से बड़े मेहरबान नहायत रहम वाले है। मैंने कहा गलत है, क्यों गलत है? मैंने कहा मुरक्कब तौसीफी मुरक्कब नाकिस का तर्जुमा ऐसे कोई करता ही नहीं, यही बुलगा का बिल इत्तेफाक मसला है किसी का भी। कहते आपके भी बहुत से बुज़ुर्गों ने किया। मैंने कहा मेरे बुज़ुर्गों ने भी गलत की, तू भी गलत कर रहा, तू फ़न की बात कर रहा, जब तू फ़न की बात करता है तो फ़न की बात कर। नस्बत तामा और नस्बत नाकिसा में क्या फ़र्क है और किस तरीक़े पर, ये बातें छोड़, समझ रही है कि नहीं। तो ये इस किताब में अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खूबियाँ हैं। हाँ काल अबू अब्दुर्रहमान आपकी नसाई में अलग है, तहावी की नज़र अलग है, वो आपके सामने आएगा। कुछ किताबों के खसूसियात अलग है, काल अबू दाऊद वो अलग है, बाकी मसला ये है कि अल्लाह का भला करे। बहुत मैंने टाइम ले लिया, ये हो गया कल से इंशाल्लाह।